हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरीडे न्यू में। दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी के 28 सितंबर के थर्ड शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो गया है और इसके कुछ प्रश्न भी मुझे मिल चुके हैं टेलीग्राम ग्रुप पे। लगभग 25 से 30 प्रश्न है दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं जो भी प्रश्न आपके मिले हैं। जो लोग इस चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दें, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी के हर दिन और हर शिफ्ट के एनालिसिस देखने को आपको मिलती है इस चैनल पर। एक बात और फ्रेंड्स, अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हो तो आप हमें अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हो। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके हमें फॉलो कर लीजिए। वहां पे आपको मैथ्स, रीजनिंग, जीके और करंट अफेयर्स की रेगुलर वीडियो मिलती है। लगभग 5,000 से ज़्यादा लोग इसका फायदा घर बैठे बैठे उठा रहे हैं। आप लोग हमें वहाँ पर्सनली मैसेज और कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, जितने प्रश्न मिले हैं वो जल्दी से देख लेते हैं। आपका रीजनिंग से प्रश्न था फ्रेंड्स कि पक्षी दिया है, गौरैया दिया है और एमू दिया है, और इसका वेन डायग्राम पे आपको दिखाना था कि कौन सा उसका करेक्ट होगा। 4 ऑप्शन दिया रहेगा वहाँ पे, तो पक्षी और गौरैया और एमू। तो पक्षी आपका हो जाता है दोस्तों, गौरैया क्या है, पक्षी ही है, और एमू क्या है, सेकेंड लार्जेस्ट फ्लाइटलेस बर्ड है जो कि नहीं उड़ पाती है शुतुरमुर्ग के बाद, तो वो भी तो एक पक्षी ही है। तो पक्षी वाला हो जाएगा ये वाला बड़ा सा, और उसके अंदर एक हो जाएगा गौरैया और उसके अंदर एक हो जाएगा एमू। तो ऐसा वाला जो आरेख होगा वो बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, 19 जनवरी 2017 को अगर मंगलवार था तो 260 दिन के बाद कौन सा दिन होगा। तो इस तरह के कैलेंडर से प्रश्न पूछे गए। एक आपका आया ट्रेंगल काउंटिंग करना था आपको, रीजनिंग का फिगर काउंटिंग से प्रश्न आया कि ट्रेंगल काउंटिंग करना था कि कितना नंबर ऑफ ट्रेंगल्स होगा इसमें। इसके बाद पूछा आरंभ ऐप से एक प्रश्न पूछा कि आरंभ ऐप किस लिए खुला है। तो आरंभ ऐप सड़क परियोजना से खुला है, सड़क के रख रखाव ये सब बनाने के लिए, याद रखिएगा। उसके बाद एक प्रश्न आया दोस्तों कि अगर आर को 18 लिखा जाता है तो वैक्स को क्या, वैक्स का मान कितना होगा। तो जब आर को देखते हैं तो आर 18 नंबर पे ही आती है, तो डब्ल्यू कितना पे आती है, ए कितना पे आती है, एक्स कितना पे आती है, तीनों को ऐड करके जितना आएगा उतना ही आंसर आपका हो जाता। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं। आगे एक प्रश्न आया कि 2:30 हुए हो तो वाटर इमेज क्या होगा क्लॉक का। तो दोस्तों जैसा कि 2:30 हुए हो तो इसका किस तरह से हो जाएगा आप लोग बना लीजिएगा, जो भी आप लोग पढ़े हैं, क्योंकि वाटर इमेज और मिरर इमेज से 1 से 2 प्रश्न हमेशा ही पूछे जा रहे हैं फ्रेंड्स। एक जोन में आपका आया कि ऐसा मिरर इमेज था, एक्समस दिया हुआ था और यहाँ पे मिरर लगाया था, बोला इसका कैसा बनेगा। तो इस तरह के भी प्रश्न आपको हर दिन और हर शिफ्ट में देखने को मिल ही रहे हैं। ब्लड रिलेशन से आज 2 प्रश्न पूछा गया। उसके बाद डायरेक्शन वाले भी एक प्रश्न पूछे गए। एक आपका सीरीज से प्रश्न था दोस्तों, बहुत ही सिंपल था, जैसे 4 है, 9 है, 16 है, 25 है, तो आगे क्या होगा। तो 2 का स्क्वायर है, 3 का, 4 का, 5 का, तो अभी 6 का स्क्वायर 36 हो जाएगा। वेरी सिंपल था। उसके बाद एक प्रश्न पूछा पिक ऑड वन, इसमें से आपको ऑड चुनना है। तो 27 है, 64 है, 144 है, 125 है, तो इसमें से कौन सा ऑड वन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे 27 देख रहे हैं कि 3 का क्यूब है, 64 4 का क्यूब है, 144 12 का स्क्वायर है, 125 5 का क्यूब है, तो 3 ठो है दोस्तों परफेक्ट क्यूब है ये तीनों, और ये जो है स्क्वायर है, तो हमारा 144 जो है वो बाहर हो जाएगा, वो ऑड वन आउट हो जाएगा। उसके बाद आगे देख लेते हैं। तो एक मुंबई जोन में पूछा गया है प्रश्न, एथलीट है, डॉक्टर है, टीचर है, तो इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा। तो फ्रेंड्स एथलीट जो होता है वो डॉक्टर भी हो सकता है, डॉक्टर कोई है तो टीचर भी वो अच्छा हो सकता है। तो यानी कि इसका कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका, ऐसा वाला बन जाएगा आपका कुछ इस तरह से। फिर से मैं बनाता हूँ, कुछ इस तरह से बन जाएगा इसका, एथलीट, डॉक्टर, टीचर, तीनों का। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे एक प्रश्न पूछा कि उष्मा का बेस्ट चालक कौन है, सबसे अच्छा उष्मा का चालक कौन है। तो ये वाले प्रश्न है। मेटलवाइड से प्रश्न पूछे गए। उसके बाद अधातु कौन है, तो ऑप्शन में दिया हुआ था वहां पे, यहाँ लड़का द्वारा भेजा नहीं गया, सिर्फ बोला कि अधातु से प्रश्न आया था कि अधातु चुनना था उसमें से। तो 4 ऑप्शन दिया रहेगा, उसमें से चूज करना था आपको कि अधातु इसमें से कौन है। एक आपका यहाँ पे फिजिक्स से प्रश्न आया है, 3 न्यूमेरिकल प्रश्न पूछे गए हैं। दोस्तों न्यूमेरिकल बिल्कुल ही हार्ड नहीं है, बस आपको सिंपल जो फॉर्मूला होते हैं बेसिक बेसिक वो याद रखना है। जैसे पावर का फॉर्मूला हो गया, वर्क का हो गया, रेजिस्टेंस का हो गया, ओम्स लॉ हो गया, ये सब ग्रेविटेशन वाला हो गया, आपका कूलम्ब्स लॉ हो गया, ये सब आप लोग सिंपल सिंपल फॉर्मूला है जो रिवाइज करके जाइए। काइनेटिक एनर्जी हो गया, पोटेंशियल एनर्जी हो गया, बार बार यही सबसे प्रश्न आपको पूछा जा रहा है। अभी तक जितना भी एग्जाम हुआ है दोस्तों, जितने शिफ्ट का, आपको कहीं भी बाहर से नहीं मिला। कभी पोटेंशियल एनर्जी से पूछ दिया, कभी काइनेटिक एनर्जी से पूछ दिया, कभी आपके ओम्स लॉ से पूछ दिया, कभी रेजिस्टेंस से पूछ दिया। तो ये सब आप लोग याद कर लीजिए, कुछ कुछ 10-20 जो आपके जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो सब याद कर लीजिए, उससे आपके प्रश्न बन जाएंगे। एक आपका पूछा जो पीरियोडिक टेबल से कि लेंथेनाइट सीरीज कहाँ से कहाँ तक है। तो 57 से लेके 71 के बीच में है, जो भी एलिमेंट आते हैं वो लेंथेनाइट सीरीज में होते हैं। एक पीरियोडिक टेबल से पूछा कि लेफ्ट से अगर राइट जाते हैं पीरियड में अगर लेफ्ट से राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की क्षमता क्या होती है। तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की क्षमता दोस्तों बढ़ जाती है, और अगर ग्रुप में ऊपर से नीचे आए तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की क्षमता घट जाती है। एक आपका पूछा कि विटामिन B9 का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है, केमिकल नाम क्या होता है विटामिन B9 का।
तो फॉलिक एसिड हो जाएगा। एक आपका ऐसा प्रश्न था कि x प्लस 1/x अगर 4 है तो x का पावर 7 प्लस 1/x का पावर 7 प्लस 2 क्या होगा। तो इस तरह का प्रश्न था। तो इसके लिए आप लोग दोस्तों पहले एक बार स्क्वायर कीजिएगा, फिर स्क्वायर कीजिएगा तो हो जाएगा x का पावर 4 प्लस 1/x का पावर 4 निकल जाएगा। उसके बाद एक बार इसका क्यूब कर लीजिएगा और दोनों को मल्टीप्लाई करके x माइनस 1/x x प्लस 1/x घटा दीजिएगा एक बार, माने एक बार 4 घटा दीजिएगा तो आंसर आ जाएगा दोनों को मल्टीप्लाई करके। उसके बाद आपको प्रश्न पूछा कि x का अगर 20% 1080 का 50% के बराबर है तो x का मान निकालें। तो सिंपल सा है, सीपी आपका दिया था 1800, एसपी 1580 दिया है तो हानि परसेंट निकालें, ये भी निकल जाएगा। विटामिन B6 का केमिकल नेम क्या है, ये सेकंड शिफ्ट में पूछा गया है तो पायरेडोक्सिन होता है विटामिन B6 का केमिकल नेम। एक आपका प्रश्न पूछा रेशियो से सिक्का वाला प्रश्न आज पूछा गया है थर्ड शिफ्ट में। पद्मावत फिल्म के डायरेक्टर कौन है, तो संजय लीला भंसाली हैं। फिल्म के डायरेक्टर से हमेशा ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो देख लीजिएगा आप लोग जो इंपॉर्टेंट नए नए हैं। गोवा के सीएम है जो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं, तो बीजेपी के हैं। तो दोस्तों इतना प्रश्न मुझे मिला, जल्द ही मैं तुरंत लेके आपका करंट अफेयर्स और मैथ के जितने प्रश्न है वो तुरंत लेके वीडियो लेके आता हूं। तो बने रहिए हमारे साथ और जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।